ਹਰ ਸੁਬਹਾ ਦੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਖਾਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਲਿਆਈਏ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ? ਅੱਗੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਪਏ, ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਰਿਕਸ਼ਾ ਵਾਲਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗਾੜੀ ਵਾਲਾ, ਫੜ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਪਰਚਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਗੱਡੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਗਰੀਬ ਆਮ ਕਿੱਧਰ ਜਾਇਆ ਨਾ, ਦੱਸੋ ਨਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਗਰੀਬ ਆਮ? ਕਰੋਨਾ ਨਾਲ ਕੀ ਮਰਨਾ, ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਹੀ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ ਡਿਆ ਨੇ, ਇੱਕ ਰੇਨ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਆ ਗਈ, ਕੋਈ ਵਾਇਰਸ ਵੂਰਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਆਵਾਮ ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਮਰਨ ਡਈ ਹੈ, ਵਾਇਰਸ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਰੋਨਾ ਫਾਰਮ ਆ ਗਈ, ਵਾਇਰਸ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਜੇਬ ਖਰਚੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ, ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਭੈਣ ਭੈਣ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਈਏ, ਬੜੇ ਦੂਰ ਉੱਠ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਅੱਗੋਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੰਨੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਇਮਦਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਆਵਾਮ ਕਹਿਣ ਭੁੱਖੀ ਰੋੜਾਂ ਦੇ ਮੰਗਣ ਤੁਰ ਪਈ, ਆਖਰੀ ਐਂਡ ਦੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਭੀਖ ਮੰਗਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਇਮਦਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਜੇ ਕੋਈ ਹੋ ਸਕੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਆ ਸਾਡਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਚੱਲ ਪਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਹੱਕ ਲਾਲ ਦੇ ਪੇਟ ਭਰ ਸਕੀਏ। ਜੋ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਪਕੜਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਥਾਣੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਮੁੜ ਕੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਆ, ਪੈਸੇ ਅਗਰ ਗਰੀਬ ਕੇ ਪਾਸ ਹੋਣ ਤਾਂ ਰਿਕਸ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਮਾਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਸੋਟੀਆਂ ਮਾਰਦੇ, ਜਿੰਨਾ ਕੋਲ ਘਰ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਕੀ ਕਰਨ ਦੇ? ਦਿਹਾੜੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ, ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਈਏ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਈਏ, ਨਾ ਕੋਈ ਖਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ, ਵੇਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਘਰ ਬੈਠੋ, ਇਤਿਹਾਤ ਕਰੋ, ਇਤਿਹਾਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਘਰ ਵੀ ਬਹਿਣਾ ਅਤੇ ਖਾਣਾ ਵੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਈਏ? ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਅੱਜ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, 31 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਣਗੇ, ਰਾਸ਼ਨ ਮਿਲੇਗਾ, ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਵੋ ਹੋਏਗਾ, ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ 4,000 ਰੁਪਇਆ ਮਿਲੇਗਾ, ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਰਾਂਗੇ ਸਾਡੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਲਾਉਣਗੇ, 4,000 ਰੁਪਇਆ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, 4 ਦਿਨ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਮਕਾਨ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਆਪ ਖਾਵਾਂਗੇ, ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ? ਇਹ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੋਈ ਇਸ ਹਾਲ ਕੱਢਣ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋਵੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਕਿਰਾਇਆ ਮਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, 1 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਮਾਲਕ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਕਰੇਗਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ? ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ 100 ਰੁਪਇਆ ਦੇ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰਾਜ਼ੀ, 10 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰਾਜ਼ੀ, ਅਤੇ ਬਾਲਕ ਮਕਾਨ 5-7,000 ਰੁਪਏ ਮਕਾਨ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਛੱਡੇਗਾ? ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ ਜੀ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਟਾਈਗਰ ਵੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਮ, ਔਰ ਉਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਹੈ ਲੋਕੋ ਕੋ ਜੋ ਹੈ ਰਾਸ਼ਨ ਜੋ ਹੈ ਹਮ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰੇਂਗੇ, ਤੋ ਆਪਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਕੇ ਉਸ ਆਪਣਾ ਇਤਦਾਮ ਪਰ? ਮੈਨੇ ਪੋਰਟਲ ਪੇ ਕੀਆ ਥਾ, ਲੇਕਿਨ ਰਾਸ਼ਨ ਉਨੇ ਚਾਹੀਏ ਜਿਨਕਾ ਹੱਕ ਬਨਤਾ ਹੈ, ਹਮਾਰਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਬਨਤਾ, ਨੰਬਰ 1। ਨੰਬਰ 2, ਮੈਨੇ ਪੋਰਟਲ ਪੇ ਵੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਸੇ ਵੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ ਹੈ, ਦੋਨੋਂ ਪੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਕਮ ਸੇ ਕਮ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਕਾ, ਪੁਲਿਸ ਮੇ FIR ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਿਸਪੋਂਸ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹਾ, ਕਿਆ ਕਰੇ ਹਮ, ਖੁਦ ਗੋਲੀ ਮਾਰੇ ਤੋ ਹਮੇ ਪਕੜਨੇ ਆ ਜਾਏਂਗੇ, ਬੋਲੇ ਨਾ IG DIG ਸਭ ਕੋ ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਹੈ, ਥਾਣੇ ਮੇ ਬੜਾ ਹੋਇਆ, ਜਬ ਜਾਤੇ ਹੈ ਕਹਤੇ ਹੋਰ ਪੈਸੇ ਲਾਓ, ਪਹਿਲੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਉਸੇ ਵੀ ਛੋੜਦੇ ਹੈ, ਔਰ ਇਸੇ ਵੀ ਛੋੜ ਦਿੱਤੇ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਰੇ ਇਸ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਕੋ, ਔਰ ਕਿਆ ਕਰੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਕੋ? ਪੁਲਿਸ ਕਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਤੋ ਸੁਣਾ ਹੈ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਨਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਇਆ ਜਾਂ ਨਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਤਬਦੀਲੀ? ਨਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਇਆ ਨਾ, ਵੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਜੋ ਆਪਕੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਵੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਬਚਾ ਹੈ ਵੋ ਕਿਤਨੇ ਹੈ ਵੋ ਹਮੇਂ ਦੇ ਦੋ, ਜੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ ਨਾ, ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਕਿਆ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੋਗਾ? ਕਰੋਨਾ ਤੇ ਮੁਤਾਸਰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਲੋਕ ਭੁੱਖੇ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੈ ਭਾਈ, ਚਲੋ ਜਿਸਕੇ ਪਾਸ ਤੋ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਚਲੋ ਕੁਛ ਖਾ ਲੇਗਾ, ਆਪਣੇ ਸੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖੋਗੇ ਤੇ ਮਰੋਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਸੇ ਨੀਚੇ ਦੇਖੋ, ਜੋ ਵਿਚਾਰੇ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਕਾ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦੇ ਉਹਨੇ ਆਪ ਕਿਆ ਕਹੋਗੇ, ਬਤਾਏ ਨਾ, ਇਹ ਜੋ ਜਿਤਨੇ MP MN ਸਭੀ ਹੈ, 10-20 ਕੋ ਦੇ ਦੇਂਗੇ, ਸੈਲਫੀਆਂ ਬਣਵਾ ਲੇਂਗੇ, ਬਕਾਇਆ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮੇਂ ਹੜੱਪ ਕਰ ਜਾਏਂਗੇ, ਯੇ ਉਹਨੇ ਦੇ ਜਿਨਕਾ ਹੱਕ ਬਣਤਾ ਹੈ, ਹਮਾਰਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਨਕਾ ਹੱਕ ਬਣਤਾ ਉਹਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇ, ਵੋ ਵਿਚਾਰੇ ਭੁੱਖੇ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਉਹਨੇ, ਬਤਾਏ ਨਾ, ਇਤਨਾ ਪੈਕੇਜ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਦੀਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਜਿਸਕਾ ਬਣਤਾ ਉਸੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇ, ਜਿਨਕਾ ਬਣਤਾ ਵੋ ਵਿਚਾਰੇ ਮੰਗਤੇ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰਮ ਕੇ ਲੀਏ, ਔਰ ਜਿਨਕਾ ਨਹੀਂ ਬਣਤਾ ਵੋ ਆਪਣੇ ਪੋਕਟੋਂ ਮੇਂ ਡਾਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਯੇ ਤਰੀਕਾ ਕਾਰ ਆਈ ਹੈ, ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਇਸਸੇ ਬਿਹਤਰ ਪੁਰਾਣਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਥਾ, ਨਯਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਬੱਚੋ ਕੇ ਲੀਏ ਰੋਟੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੋ ਮਾਸ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਕੋ ਰੋਟੀ ਕਿਆ ਦੇਣੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਕੂਮਤ ਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਥੀ ਕਿ ਆਪਕੋ ਮਾਸ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਨਾ, ਹਰ ਸ਼ੈ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਨਾ, ਹਰ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਮੁਲਕੋਂ ਮੇਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਧਰ ਸੇ ਮੰਦਾਜ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਪਾਕਤੋਂ ਮੇਂ ਪਾ ਰਹੇ, ਹਮੇਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ, ਸਦਾ TV ਪੇ ਦੱਸਦੇ ਹੈ, ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਤੀ ਬਾਤ ਬਸ। ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਈਏਗਾ ਕਿ ਆਪ ਅਭੀ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਂ ਯਹਾਂ ਪੇ, ਦਫਾ 140 ਵੀ ਲਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਪ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹੈਂ? ਜੀ ਸਰ, ਮੈਂ ਸਰ ਯਹਾਂ ਸੇ ਕੁਛ ਘਰ ਕਾ ਰਾਸ਼ਨ ਲੈਣੇ ਨਿਕਲਾ ਹੂੰ, ਮੈਨੇ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਦੇਖਾ, ਤੋ ਮੈਂ ਦਿਲ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆ ਗਿਆ ਹੂੰ ਸਰ, ਉਸਮੇਂ ਸਭਸੇ ਪਹਿਲੇ ਤੋ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਲੋਗ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਯੇ ਜੋ ਹਕੂਮਤ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹਮੇਂ ਫੰਡ ਦੇ, ਯੇ ਦੇ, ਮੁਝੇ ਯੇ ਬਤਾਏ ਕਿ ਆਜ ਤੱਕ ਇਨਮੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫੰਡ ਲਿਆ ਹੈ, ਵੋ ਕਹਾਂ ਪਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਆ, ਨੈਵਰ, ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਗਿਆ,
मैं सिर्फ अपने दोस्तों से भाइयों से एक बात कहूँगा, अपने रिश्तेदारों में देखो, अपने बहन भाइयों में देखो, अगर वो मुस्तहक है किसी के कोई कर्जदार है उसका कर्ज उतारो, सबसे बड़ी जो नेकी है। और उसके अलावा ये देखें, अगर किसी के घर राशन नहीं है खुद लेकर जाएं, कोई भाई को देखो, अपने भाई को, हो सकता है कोई पर्दा पोश आप तो नहीं कह रहा हो यार, इंसानियत को ऊपर रखो, इंसानियत हमारा जो मज़हब है वो इंसानियत की मिरास है, इंसानों से मज़हब बनता है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप ये जब मक्का से मदीना से जब मक्का से मदीना हिजरत कर गए, जब हकूकुल इबाद का कहा गया था, आज मैं ये बताएं कि किस जगह पर कहते हैं मस्जिदें बंद कर दो, जब गए इलाज सिर्फ मस्जिद में है, क्या वाला कोरोना जो है कोरोना नमाज पढ़ना आएगा, ये कुरान शरीफ ने बंद करने आना है। सर जी, इंसान को बेवकूफ नहीं, हमारा सिर्फ ये यहूदी लॉबी है जिसको ये मंसला करना चाह रहे हैं हम पर, नहीं एक तो बीमारी, ये तो एक वबा है ना पूरी दुनिया पे है, इसने ना यहूदी को देखा ना मुसलमान को देखा जी। ये तो ये देखता है कि मुझे जो है हैंड टू हैंड जाता है, सांस के आसपास जाता है, इसीलिए जो है हुकूमत ने भी कहा है और हमारा भी फर्ज बनता है कि हम घरों में जो है अपने आप को रखें, यहाँ से यहाँ तक देख लें, यहाँ पूरे इलाके में नजर नहीं आ रहा। मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ से लेके पूरे एरिया में देख लें, आपको जो बंदा नहीं है ये, वो किसी ने कहा है ना कि लोग वैसे ही निकल जाते हैं यार, देखिए बाहर कोई हैगा नहीं, ऐसी बात है। तो ये चीज़ है, जैसे हमारे अमाल होंगे सर वैसे ही आगे जो सर हम फिर ये मुसीबतें आएंगी, सबसे पहले अपने अंदर सर जागना चाहिए। इलाके में पता है कि चला है कि इलाके में जो है मुख्य किस्म की शिनाख्ती कार्ड की कॉपी ली जा रही है राशन के लिए, राशन के लिए। जी जी। तो आप बताएं कि वो पर्ची कौन ले रहा है और उसके बाद राशन भी मिल रहा है कि जो काउंसलर है ये ले रहे हैं, 8 दिन हो गए हैं पर्ची दी है, कोई राशन कोई चीज़ नहीं हमें मिली, घर बैठो घर बैठो घर बैठ, क्योंकि हमें दे रहा खाने के लिए, हम रिक्शा ड्राइवर है, रिक्शा चलाते हैं, बाहर निकलेंगे कमाएंगे तो खाएंगे ना, चोरियाँ तो नहीं करेंगे, अब बताओ क्या करें, यही हमें कहते हैं घर बाहर जो इधर चले जाओ, घर चले खड़े ना हो, कहाँ जाएं हम, अच्छे खाने वाले हैं। कानून उन्होंने पास किया कि एक रिक्शे में 2 से ज़्यादा सवारियाँ भी नहीं बैठ सकती और अगर बैठेंगी तो रिक्शे का जो है उस पर जो है रिक्शे को थाने में बंद कर दिया जाएगा और FIR भी होगी। जी सर, कल मैं रिक्शे पर सवारी लेके गया हूँ, शालामार पर उन्होंने मुझे रोका है, कह रहे आपको नहीं पता रिक्शा बंद करना, तो मैं क्या हम खाएँगे कहाँ से रिक्शा बंद करके, बताओ। आपने मास्क नहीं पहना हुआ, आप मुझे बताएंगे कि आपकी ज़िंदगी जो है वो बड़ी अहम है आपके बच्चों के लिए, आप मास्क क्यों नहीं पहन रहे? मास्क इसलिए नहीं पहना कि हमें फ़ायदा कोई नहीं इसका, ये उसको होता है क्लोरू फारू जो सामने वाले को हो तो उससे बात करे, अल्हम्दुलिल्लाह आपको भी नहीं है मुझे नहीं, भी नहीं। आपने टेस्ट करवाया है? हमारा टेस्ट हमने ऐसा टेस्ट किया है कोई कर भी नहीं सकता। अच्छा, खुद ही टेस्ट कर लिया? जी, 1 मिनट के लिए आप अपने साँस बंद करें, नहीं कर सकेंगे आप। अच्छा, आपको पता चल जाएगा तकलीफ है कि नहीं। हम डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, वो 5,000, 6,000, 7,000 लेते हैं फीस का, कौन देगा हमें? कोई नहीं देगा, हम साँ बंद करके अपने चेक कर लेते हैं, अगर साँ आ गया तो ठीक है, नहीं आ गया तो कोरोना फारिग में है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से कोई अपील करना चाहें आप? उनके लिए यही अपील है कि गरीबों का सोचें, और हमने कुछ लेना तो नहीं, हर आदमी घर बैठ के सोच रहा है, परेशान हो रहा है, अभी इकबाल टाउन जाए आप, सड़क पे बच्चे बुढ़िया बैठी हुई हैं राशन के लिए, वो पैसे नहीं, वो राशन मांग रही हैं, जब घर पहुंच जाएगा तो कौन मांगेगा? शुक्रिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो है ना उन्होंने ऐलान किया है कि गरीबों की जो है मदद हम करेंगे, 25% जो है ना हमारी आवाम जो है रोज दिहाड़ीदार है, आप बताएंगे आप यहाँ पे आए हुए हैं कि क्यों आए हुए हैं और वज़ीर आज़म से क्या अपील करना चाहेंगे? वज़ीर आज़म साहब से यही अपील है कि खुदा के लिए अगर किसी को कुछ देना है तो उनके घरों तक पहुँचाने का कोई बंदोबस्त लगाएं, ये जो MPMN है दरखास्तें ले रहे हैं, दे किसी को कुछ भी नहीं रहे, तो ये अगर इसी तरह लॉकडाउन चलता रहा तो ये आवाम कोरोना से मरी ना मरी, ये भूख से तो मर जाएंगे। तो मैं दोनों हाथों से मजदूर आदमी की पहले फिर कुछ ना कुछ थोड़े बहुत दिहाड़ी लगा के अपना घर का सर्कल चला लेता, वो भी नहीं चलता, घर में बंद पड़े हैं, ना घर से बाहर जा सकते हैं, ना घर में को बच्चे मांगते हैं, बच्चों को क्या दे, ना कुछ है खाने को ना देने को, भूख की और प्यास की वजह से बच्चे, ना बिजली आती है ना पानी है, गैसों के बिल इतने ज़्यादा है, गरीब आदमी कहाँ से इनको कुछ दे, ना टैक्सों की भरमार है, ये जो टाइगर फोर्स बना रहे हैं इसके ऊपर जो पैसे लगाने हैं इसकी बजाय बेहतर है ये गरीब आदमी को दे, किसी गरीब आदमी का भला हो जाए, ये कभी कुछ कर रहे हैं कभी कुछ कर रहे हैं, खाली बातें हैं, कोई ना दे रहा है ना किसी ने देना है ना किसी से किसी को कुछ मिलना है, जो भी ऊपर से आएगा वो MPMN वगैरह खा लेंगे, गरीब फिर वैसे का वैसे ही भूख और प्यास से मरता रहेगा। अल्लाह आप इन लोगों को हिदायत दे, चांस तो नहीं है कि ये कभी सुधर जाएंगे। शुक्रिया।
आप क्यों बाहर निकली है? आपने भी और सौदा की रिप्लाई कितने भी नहीं किया, कोई नहीं। नहीं, वजीर आजम ने एक नंबर दिया है मैसेज करने का, वजीर आला का। नहीं, हम पढ़े नहीं हुए, हम अनपढ़ है। अच्छा, पढ़े हुए नहीं है? नहीं है। तो आपको कोई पता नहीं है कि इमदाद का तरीकाकार क्या है? नहीं, हमें नहीं पता। अच्छा, मुझे बताया कि कितने दिनों से जो है राशन जो है आप नहीं खरीद सकी? नहीं, मैंने मिला ही नहीं है। हम कोठी में काम करते हैं तो वो उधर से ले लिया के खाते, तो वो भी जवाब दे दिया उन्होंने। कहाँ से जवाब दे दिया? हाँ जी, बीमारी, कोरोना बीमारी की वजह से ने जवाब दिया कि बीमारी इनको ना लग जाए। हाँ जी, उन्होंने कोई आपकी हेल्प नहीं की? नहीं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को कोई मैसेज देना चाहें, आप कोई पैगाम देना चाहें? बस सौदा दे, राशन दे, बार बच्चों को भूखे हैं बस। कैसे पहुँचाएं आप तक राशन, ये भी कोई तरीकाकार बता दे कोई अपना? वो नंबर ले लें और एड्रेस ले लें। भाजी, इनको जो जब वोट लेने का इनको पता है कि वोट तो देते हैं, उनको पता है ये सारा वोट लेते हैं। आपके घरों में आते हैं लोग? वोट नहीं आते, सब मतलब बुए खड़काते हैं, बुए वोट दो। क्या कहते हैं आपको तब? वो वोट दो। तो अब जो है राशन देने उनकी जिम्मेदारी बनती है जो इलाके से जीता है? जिम्मेदारी देती है। आपने जिनको वोट, किसको वोट दिया था? इमरान खान को। इमरान खान जीत गया? हाँ जी। उसका नुमाइंदा कौन था? उसका नुमाइंदा मेयर मुद्दी वाजिद। वो जीत गया था? हाँ जी, जीत गया, सारा मोहल्ला जीत गया। तो अभी उसमें से कोई एक बंदा भी आया आपसे पूछने के लिए कि आपके घर में नहीं, किसी ने नहीं बना या खाने की जरूरत है तो नहीं बनाए? किसी ने नहीं पूछा, किसी ने नहीं पूछा। नहीं। अच्छा, एक फैमिली हमारे साथ है, यहाँ से बात करते हैं कि आप बच्चों के साथ, छोटे छोटे बच्चों के साथ यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं आप लोग? हम लोग बहुत ज्यादा परेशान है, हमें घर में हमारे आटा नहीं है, हम लोग इतने मजबूर हैं, इसलिए हम लोग बच्चों को लेके नहीं निकले हैं बाहर। कभी कह रहे शनाख्ती कार्ड जमा कराओ, कभी कह रहे फार्म पूर कराओ, हमने सब कुछ करवा के देख लिया हम लोग, इसलिए बच्चों को लेके बाहर निकले हैं। किसी के घर जाते हैं कि हमें थोड़ी मदद करें, वो भी दरवाजा बंद करे कि जी वायरलेस हमें चिमड़ जाएगा। अल्लाह माफी, पहले भी तो है था ऐसा ही, खांसी जुकाम सबको था, अब कोई दुनिया तो नोखा ही होने लगे जी, ऐ जुकाम हो गया जी, जो वायरलेस हो गया, जो हो गया, कुछ भी नहीं है। हमारी को मदद करे, 2 महीने का हम लोग किराए पे हैं, 2 महीने का हमने किराया देना, मालक मकान इतनी बदतमीजी करता है। भाई क्या काम करते हैं आप? गोश्त का। गोश्त का काम करते हैं? तो खाने पीने का तो काम की इजाजत है, वो क्यों नहीं कर रहे? दुकानें बंद है, दुकानें बंद की हुई हैं। अच्छा, आपके कितने, ये 3 माशाल्लाह 3 बच्चे हैं आपके? 3 बच्चे हैं। तो अगर आप अपनी इमदाद करवाना चाह रहे हैं हमारे टीवी के थ्रू नाजरीन से, तो भाई का मोबाइल नंबर आप बता दें, अगर कोई मुगैर हजरात आपकी मदद करना चाहें तो इनके मोबाइल पर रब्ता कर ले। अपना मोबाइल नंबर इनका पता है आपको? मोबाइल नहीं है हमारे पास। तो कैसे भी रब्ता आपसे करेगा फिर? वो मेरे भाई का नंबर है, वो आप ले। आपको याद है वो? हाँ जी। अगर याद है तो आप बता दें, आपसे कोई रब्ता कर लेगा। 0321 43 52 691 क्या नाम क्या है आपका? मोहम्मद अकबर। मोहम्मद अकमल, दोबारा नंबर रिपीट कीजिएगा, क्या नंबर है? 0321 43 52 691। और आप कहाँ के रहायशी हैं? शेराकोट। शेराकोट के। अगर किसी ने आपसे जो है रब्ता करना हो तो इस नंबर पर रब्ता करें। और आपका नाम पूरा बताइएगा? मोहम्मद अकबर। कितने बच्चे हैं आपके? 3। कितने महीने का किराया आपने देना है? 2 महीनों का। 2 महीने का किराया। और राशन है घर में खाने के लिए? कुछ भी नहीं है, इसलिए तो हम लोग घर से बाहर निकले हैं कि चलो थोड़ी बहुत कोई मदद कर देगा। हम लोग सुबह के हमने रोटी नहीं खाई। मैसेज किया वजीर आजम ने, वजीर आला ने कहा था, वहाँ पे कोई रिप्लाई आया, मैसेज सेंड हुआ आपका? जी जी। क्या वहाँ से रिप्लाई आया? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। उन्होंने कहा अभी 3-4 दिन रुको हम लोग। फार्म उन्होंने कहा, फार्म भी पूरा करवाया, फार्म में भी कुछ भी नहीं हो रहा, कोई कह रहे झूठ है, ये सब झूठ है, आप किसी और से मदद ले लें, वो भी नहीं हो रहा, फोटो कापियाँ भी जमा कराई हैं, वो भी नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा। जी नाज़रीन, आपने देखा कि फैमिली जो है, ये हमारे साथ एक फैमिली मौजूद है और ये काफ़ी परेशान है, इनके साथ जो है एक बच्ची और 2 बच्चे हैं, छोटे छोटे कम सिन बच्चे हैं। ये बच्चों को लेके जो है इस वक्त सड़क पे जो है दर बदर फिर रहे हैं, लोगों के घरों को जो है बेले भी दे रहे हैं और लोगों से इमदाद के लिए कह रहे हैं कि हमें जो है मदद की जाए। और ये वबा एक ऐसी बीमारी है, इससे डरते हुए लोग अपने घरों के दरवाजे नहीं खोल रहे, और दरवाजे खोल के अगर खोलते भी है तो अंदर से आवाज़ देते कि ये बीमारी हमें लग जाएगी, हमें माफ़ करें, खुदारा इनकी मदद करें। इनका नंबर जो है ये इन्होंने बताया तो हम आपसे शेयर करेंगे, जो भी मुखय्यर हजरात है कोई इनकी मदद करना चाहे तो प्लीज़ इनकी मदद ज़रूर कीजिएगा। जी सर, मौजूदा नवाकोट थाने के सामने यहाँ फोटोकॉपी स्टेट जो है ये एक दुकान है जो हुकूमत ने 5 बजे जो है बंद करने का ऐलान किया तमाम शॉप्स का, जो कि इतलाक होता है, ये अभी भी 5 बजे के बाद 6 बजे का टाइम है दुकान खोल के एक मौजूद है। और इनकी एक कंप्लेन है कि ये ऑनलाइन फॉर्म जो है 40 रुपए के एक फॉर्म की जो है कॉपी दे रहे हैं, 2 फॉर्म की कॉपी देते हैं 80 रुपए की, जबकि उसकी कीमत जो है अगर ये लगाएं तो सिर्फ और सिर्फ 10 रुपए या 500 रुपए बनती है। तो इनसे बात करते हैं कि ये इतनी महंगी कॉपी क्यों बेच रहे हैं। अच्छा भाई जान, आप इतनी कॉपी महंगी क्यों बेच रहे हैं?
ऑनलाइन फॉर्म नहीं मिल रहा है, कागज नहीं ऑनलाइन फॉर्म दे भेजेंगे, एक फोटो कॉपी करके दे रहे हैं ना आप? नहीं कॉपी नहीं करके दे रहे, पढ़ नहीं कॉपी दे रहे हैं, 40 रुपए की कॉपी करके दे रहे हैं। और 5 बजे का टाइम केड़ा वगैरह दे रहे हैं 40 रुपए की कॉपी? आप नहीं तो से आपने ली है? मैं अभी इंटरव्यू करके आया, जो आपसे कॉपी लेके गई। नहीं आपने ली है? मैं जो इंटरव्यू अभी किया है ना, मुझे आपने ली है कॉपी? मैं बता रहा हूँ कि मैंने ली है तो मैं आपको बता रहा हूँ ना। आप आज किस वक्त आप तस्वीर दिखाएंगे मुझे? पहले मैं आपको सारा कुछ दिखाऊंगा, जब इसकी चलेगी फुटेज सब कुछ आप देखेंगे। चलो ठीक हो गया। अच्छा ये आपने दुकान अब इतनी लेट बंद कर रहे हैं कि आप पे इतलाक नहीं होता थाने की वजह से? नहीं मैं कॉपियां कर रहा हूँ थाने की। थाने की कॉपियां कर रहे हैं? कॉपियां कर रहे हैं, एफआईआर की कॉपी कर रहे हैं। दिखाएंगे आप मुझे अपने मेरे कैमरे को थोड़ा दिखाएंगे कि कौन सी कॉपी कर रहे हैं? क्योंकि अभी खवातीन थी जो आप उनको आप कॉपी करके दे रहे थे। आपको पता प्राइवेट दुकान को अलाउ ही नहीं है कॉपी करना। कौन सी कॉपी कर रहे हैं दिखाएंगे मुझे? पेंडिंग कर रहा हूं। ये तो कब की हुई पड़ी है पहले? अभी तो आपने कोई भी नहीं कॉपी की है? अभी की है भाई। काइंडली जो है आप कानून जो है सबके लिए होता है एक, आप भी कानून की पाबंदी करें। कर रहे हैं भाई, कानून की पाबंदी करनी हर आमो शहरी का जो है वो फर्ज बनता है। ठीक हो गया सर, मेहरबानी मेहरबानी सर।